आला हजरत बरेलवी लिखा हक हक बदस्ते हैदर कर्रार, लेकिन अमीर मुआविया भी हमारे सरदार और उन पर तानो तशनी कारे फुज्जार। पहले तुसी साडे खिलाफ बक बक कर दो, हुण सहाबा दे खिलाफ भौंकण लग पे हो। ये मेरा हर उस बंदे नूं पैगाम है जेड़ा सहाबा दे खिलाफ बक बक करदा। तुहानू अपने इल्मां ते माण है, इहो जिहियां तहकीकां सी तुहाड़ियां मरोड़ के असफल साफिलीन ही छुट देंगे। तुहाडा इल्म कितना है जिन्हां ते रब राजी, रसूल राजी। अल्लाह ने अज़ल विच वेख्या, रसूलुल्लाह ने फरमाया अल्लाह ने अज़ल विच हर दिल नूं वेख्या ते मेरे सहाबा दे दिल तो बद के उन्हें कोई पाकीज़ा दिल नहीं पाया। पलीतो और स्याह दिल वाले हो, तुसी सहाबा नूं कह गए हो और धर धर